सो नाउ दिस इज बेटर. ओके, अभी जो आपका मेजरमेंट आ रहा है ना दोनों पैरों का, वो एकदम सही है. एंड इट इज मेंटेन्ड टिल द एंड. ओके, सो फ्रॉम हियर टिल द एंड. गुड, परफेक्ट. फॉरवर्ड बेंडिंग देखो चेक करके. हाँ, इजीली. यस, थोड़ा और नीचे जा सकते हो आप. वेरी नाइस, वेरी नाइस. एक बार वॉक करके देखो जरा, हाउ डू यू फील? कुछ फील होता है ऑब्स्ट्रक्शन जैसा, ब्लॉक जैसा? ओके, वेरी गुड, परफेक्ट. कि क्या एग्जैक्टली प्रॉब्लम है? कुछ सीटी एमआरआई कुछ वगैरह हुआ था उसका? उन्होंने मेरे को बताया था, मतलब वो कि आपका थोड़ा वो मतलब डिस्क ऐसा कुछ, तो उन्होंने एक्सरे भी निकाला. एक्सरे था उसका? हाँ, तो मैंने एक्सरे उनको दिखाया होगा. ओके. और आपका बेसिकली बैठने का ही पूरा मतलब लाइफस्टाइल है? मोस्टली इट इज ऑल सिटिंग. स्टूडेंट हो? तो स्टडीज के लिए तो और कुछ वर्कआउट वगैरह नहीं करते आप? एक्सरसाइज बेसिक? जिम कब होता है? क्या मतलब 5 days a week, 6 days a week? 5, कभी कभी 4, मतलब जैसा टाइम मिलता है वैसा. ऐसा कंपल्शन नहीं है कि मतलब पूरे हफ्ता कंटिन्यू. ओके. और वर्कआउट भी ना, चेस्ट आर्म्स मारता हूँ, बैक का एकदम बेसिक वर्कआउट की थोड़ा एकदम भी स्टिफ ना हो जाए, स्ट्रेचिंग वगैरह एंड ऑल. और एक्सरसाइज कोबरा वगैरह ये सब. बट वो भी एक्सरसाइज भी ना एकदम रेगुलर बेसिस पे नहीं हो पाता है, जैसे अगर हुआ तो हुआ ऐसा. और पेन जो है ये 5 महीने से ही है लगभग? 4-5 महीना आगे से रहेगा मुझको. ओके, ठीक है, राइट. आइए इधर खड़े हो जाए, स्ट्रेट रखना, रिलैक्स. ओके, राइट लेग है ना, इसको बेंड करिए जरा और ऊपर उठाइए. राइट लेग बेंड, हाँ ऊपर उठाओ. ओके, डाउन. लेफ्ट लेग. इसमें कोई पेन फील होता है? नहीं. तो पेन आपको तब होता है जब आप बहुत टाइम बैठे रहते हो, फिर आप उठने की कोशिश करते हो. बैठे रहते ना तभी पेन होता है. तभी पेन होता है. बेंड भी होता है तो भी हाँ, पेन होता है. सामने फॉरवर्ड बेंड. फॉरवर्ड बेंड, बैकवर्ड बेंड. अभी मुझे आपका फॉरवर्ड बेंड दिखाओ कैसा है. मतलब कहाँ तक आप कर सकते हो कंफर्टेबली? पेन है कुछ इसमें? अभी तो ओके, थोड़ा सा अनईजी फील है. अनईजी लग रहा है, ठीक है. ओके, बैठिए बैठिए. और जिसमें अगर एकदम मैं ऐसे ही बैठा ना तो फिर ठीक है, मतलब मैं 3-4 घंटा तक बैठ सकता. लेकिन थोड़ा भी मैं ऐसा थोड़ा पोस्चर इम्प्रॉपर हुआ, आगे आ गए या पैर नीचे करके बैठ गए, हाँ, फॉरवर्ड बेंडिंग किया, धीरे धीरे चालू हो जाता है. पीछे आओ, कम बैक. तो बेंचेस पे बैठना पड़ता है आपको? हाँ, बेंचेस. और वो भी इतना कंफर्टेबल नहीं है. और हर लेक्चर में ब्रेक कितने टाइम के लिए होता है कि नहीं होता है? नहीं, मतलब वो रहेगा जो भी 5-2-3 मिनट्स बस. तो उसमें आप कुछ पोजीशन चेंज करते हो, खड़े होते हो कुछ? पोजीशन तो मैं चेंज करता रहता हूँ. लेक्चर्स के बीच में भी ना लार्ज बेंच पे बैक वॉल का सपोर्ट लेके मैं खड़ा हो जाता हूँ. बट फिर भी ना वो और लंबा सेशन रहता है तो मेरे को फिजियो ने बोला था कि वो ऑर्थो बेल्ट रहता है ना, वो पहन के बैठो ताकि पोस्चर करे. यस, ठीक है. सामने देखिए, रिलैक्स रिलैक्स, टेक इट इजी. नेक में तकलीफ है? मतलब ऐसा करने पे मूवमेंट में पेन है? इस तरफ? नहीं, इस तरफ है. ओके, ठीक है, रिलैक्स. ठीक है, हम लोग कुछ मूवमेंट्स करेंगे. ठीक है, आपको सिर्फ ब्रीदिंग पैटर्न फॉलो करना है. सांस लेना है, सांस बाहर निकालना है. जैसे जैसे हम लोग मूवमेंट्स करेंगे, कोई मूवमेंट को ब्लॉक नहीं करना है, किसी भी मूवमेंट में मेरी मदद नहीं करनी है. ओके, ये लेफ्ट लेग है ना, इसको सीधा करो. डाउन. राइट लेग थोड़ा ऊपर. टाइट लग रहा है राइट वाला, राइट साइड थोड़ा ज्यादा टाइट है ना? छोड़ दो. हाँ, मतलब आपको नी स्ट्रेट करने में थोड़ी तकलीफ हो रही है ना? हाँ, लेफ्ट एंड राइट. ओके, रिलैक्स, टेक इट इजी, बिल्कुल रिलैक्स करो. ब्रीथ, ब्रीथ आउट. गुड, लूज रखना है. हाँ, ब्रीथ करो, आउट. गुड,
कंफर्टेबल? थोड़ा सा इधर लेफ्ट में अटका हुआ था, इसीलिए फर्स्ट रेंज में हो गया, लेकिन फिर बाद में और थोड़े से मूवमेंट बेटर हो गया उसमें। आ जाओ, पेट पे लेटो, ऑन योर टमी। थोड़ा सा मेरी तरफ आइए, टुवर्ड्स मी, बस हाथ पीछे। हाँ, परफेक्ट। रिलैक्स, हाँ, टेक इट इजी, रिलैक्स। ब्रीथ करो, आउट, ब्रीथ आउट, breathe out, nice, breathe out, good, comfortable, yes। थोड़ा सा आपका ये मेजरमेंट चेक कर लेते हैं। हाँ, ये देखो, थोड़ा जो लेफ्ट साइड है ना, वो थोड़ा शॉर्ट है, ठीक है, इसके ऊपर हम लोगों को काम करना है। और वापस एक बार हम लोग ये मेजरमेंट चेक करेंगे। रिलैक्स करो, लूज, good, easy, perfect, relax, loose, good, चिन पे आइए इधर, इधर, बस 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 बस, ऐसे ही रखना है, ठीक है। रिलैक्स करना बिल्कुल, ब्रीथ करो, आउट, नाइस, chin again, breathe out, perfect, good, comfortable, come turn on my side, थोड़ा आगे, बस, इसको पकड़ो इधर, नीचे वाला पैर सीधा, ये सीधा, हाँ, रिलैक्स करिए, कंफर्टेबल है, हाँ, गुड, इजी, breathe out, good, सीधे हो जाओ, थोड़ा इधर, बस, दोनों पैर सीधा, इसको इधर पकड़ो और इसको इधर पकड़ो, इधर, ठीक है, आराम से एकदम, रिलैक्स, breathe, breathe out, good, breathe, breathe out, good, perfect, रिलैक्स करना, लूज रखो जरा, लूज अगेन, परफेक्ट, इजी, हाथ सीधा करो, रिलैक्स करना है इसको। ये आपका थोड़ा सा टाइट है, नी टू चेस्ट करने में तकलीफ है ना, थोड़ा टाइट लग रहा है मुझे, लूज, बस, लूज लूज लूज, रिलैक्स, बस, लूज लूज लूज, गुड, टर्न करो मेरी तरफ, ये वाला पैर सीधा, हाँ, रिलैक्स, ब्रीथ करो, ब्रीथ आउट, गुड, परफेक्ट, एक बार पेट पे लेट जाइए, लेट अस चेक इट अगेन, हाँ, रिलैक्स करो, लूज, यस, सो नाउ दिस इज बेटर, ओके। अभी जो आपका मेजरमेंट आ रहा है ना दोनों पैरों का, वो एकदम सही है, एंड इट इज मेंटेन्ड टिल द एंड, ओके, सो फ्रॉम हियर टिल द एंड, गुड, परफेक्ट, बैठो, सिट, कम बैक। तो मैं ना आपको कुछ एक्सरसाइज भी बताऊंगा, ठीक है, वो आपको एज बेसिक स्ट्रेचेस, वो भी आपको फॉलो करना है विद दिस थेरेपी, दैट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड, ओके। कमर से पीछे आइए थोड़ा, हाँ, रिलैक्स करना, लूज छोड़ो, लूज लूज लूज, इजी इजी इजी, आराम से, बस, लूज रखो, बस, हाथ ऊपर, एल्बोज बेंड, फिंगर्स इंटरलॉक, इधर, हाँ, 1 मिनट,
इधर रखो हाथ, मेरे हाथ के ऊपर, बैक स्ट्रेट करो, सामने देखना, थोड़ा ऊपर, रिलैक्स करना है। परफेक्ट, गुड, सीधे हो जाओ, गुड, परफेक्ट, इजी, रिलैक्स, लूज, perfect. Okay, just stand once, let's see how's your forward bending. Okay, सीधे हो जाओ, थोड़ा उस तरफ टर्न करो, फॉरवर्ड बेंडिंग देखो चेक करके। हाँ, इजीली, यस, थोड़ा और नीचे जा सकते हो आप। वेरी नाइस, वेरी नाइस। एक बार वॉक करके देखो जरा, हाउ डू यू फील? कुछ फील होता है ऑब्स्ट्रक्शन जैसा, ब्लॉक जैसा? ओके, इधर बैठेंगे एक बार और फॉरवर्ड बेंडिंग करेंगे थोड़ा। इधर आओ, इधर से फेस दिस साइड, या बैठो बैठो, सिट, और पीछे जाओ। हाँ, यहां से फॉरवर्ड बेंडिंग करना, थोड़ा आराम से नीचे जाओ। कंफर्टेबल किसमें? अभी ये एंड में, राइट? हाँ, नहीं नीचे जाओ, हाँ यहाँ पे, राइट, एंड में। ओके, सो कम। सो बेसिकली ये थोड़ा सा और टिश्यू को स्ट्रेच होना है। ओके, सो जो एक्सरसाइज में बताऊंगा ना, इसको आप फॉलो करिए, बट रिलेटिवली फॉरवर्ड बेंडिंग इज क्वाइट बेटर। और ओनली थिंग है ना, आपका जो सिटिंग पोजीशन है वो कैसे रहता है? मतलब नॉर्मली योर लेग्स आर हैंगिंग, और हाउ इज इट व्हेन यू आर ऑन द बेंच, व्हेन यू आर सिटिंग? पैर पैर अच्छा, पैर नहीं, हैंगिंग टच करता है ऐसे, मतलब हाँ। तो ये जो है ना, ये जब आगे जाता है या ऐसे होता है तभी आपको तकलीफ होती है, राइट? मतलब या फिर मैं नॉर्मली आप इन सिंपल टर्म्स सिर्फ मैं बैठा हूँ ना, तो फिर सिर बैठे मतलब? मीन्स चेयर पे हाँ नाउ टर्न के लिए बैठा। हाँ हाँ हाँ। अब वो उसमें कैसा भी पोस्चर होना है, तो ये करता है, आगे जा रहा है। सो देखो क्या है, 21 में आपको बहुत ज्यादा ऐसा मतलब बैक का कोई इंजरी हो गया है या इशू है, ऐसा नहीं है। ओके, मे बी वन प्रॉब्लम इज दैट यू आर सिटिंग फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। ओके, सो दैट नाउ वी कैन नॉट चेंज बिकॉज आपके वो लाइफस्टाइल का पार्ट है। सो व्हाट वी कैन डू इज वी कैन वर्क ऑन अ लिटिल बिट ऑफ स्ट्रेंथनिंग ऑफ योर बैक। ओके, अभी जो हमने मूवमेंट किया है, इसके साथ साथ अभी फिलहाल मैं स्ट्रेचेस बता रहा हूँ आपको। आफ्टर अ वीक विल कैच अप अगेन। ओके, एंड दैट इज अ टाइम वेयर वी विल ऑल्सो लुक एट द स्ट्रेंथनिंग पार्ट। अगर आप मेरे को बता रहे हो ना कि आई एम 60-70% बेटर, सो देन वी विल गो टुवर्ड्स द स्ट्रेंथनिंग पार्ट। आपका एनीवेज आप वर्कआउट कर रहे हो, राइट? सो मे बी थोड़ा सा कोर स्ट्रेंथनिंग के ऊपर अगर हम लोग फोकस करते तो ये चीजें विल बी टेकन केयर ऑफ। ओके, तो हो जाएगा, कोई ऐसा मेजर प्रॉब्लम नहीं है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। ओके, परफेक्ट, यस। एक्सरसाइज आपको बैक और नेक शिप्रा विल सेंड यू ऑन व्हाट्सएप। ओके, डन।